मेरे अंदर सफाई का इतना कीड़ा है ना कि लिटरली ये पंखा मैं माँग के लाई हूँ सिर्फ़ साफ़ करने के लिए। आप समझ सकते हो मैंने ये पंखा माँगा है सिर्फ़ साफ़ करने के लिए। ये पंखा मेरा एक अपने का है जो बहुत गंदा हो चुका था और जब भी मैं इस पंखे की तरफ देखती थी ना तो मुझे बहुत इरिटेशन फ़ील होता था। मुझे लगता था कि कब मैं ये पंखा को साफ़ कर दूँ और फाइनली आज मैंने उनसे माँग लिया है कि भैया आपका पंखा दे दो, मैं साफ़ करके आपको दे देती हूँ। और इस पंखे को साफ़ करके मुझे इतना सुकून मिला है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती।